भारतीय रेल युद्ध में बिना थके हारे लगातार रेल पटरियों पर दौड़ती रहती है, लेकिन कोरोना वायरस ने रेलवे के यात्री सेवा पर पूरी तरीके से ब्रेक लगा दिया है। लेकिन इस संकट की घड़ी में भी सासाराम रेलवे स्टेशन पर आरपीएफ के जवान लगातार सेवा दे रहे हैं। गौरतलब है कि सासाराम रेलवे स्टेशन पर लॉकडाउन के बाद आरपीएफ के प्रतिदिन सैकड़ों गरीब को मुफ्त में 2 वक्त का खाना खिलाया जा रहा है, ताकि संकट की घड़ी में कोई भी व्यक्ति भूखा ना रहे। वहीं आरपीएफ इंस्पेक्टर पीके रावत के मुताबिक स्टेशन के आसपास कोई भी गरीब भूखा न सोए, उनकी यह प्राथमिकता है। लिहाजा रेलवे स्टेशन परिसर के बाहर आरपीएफ के द्वारा लॉकडाउन में लगातार गरीबों की मदद की जा रही है। वहीं बाहर से आने वाले मजदूर का भी खासा ख्याल रखा जा रहा है और उन्हें 2 वक्त का भोजन भी कराया जा रहा है। ऐसे में इस संकट की घड़ी में आरपीएफ जवान इन गरीबों के लिए दूत बनकर सेवा कर रहे हैं। सर, आरपीएफ के द्वारा यहाँ पे गरीब लोगों को लॉकडाउन के बाद खाना खिलाया जा रहा है, किसकी तरफ से खिलाया जा रहा है? विभाग की तरफ से या फिर आरपीएफ ने खुद ये बीड़ा उठाया है? देखिए, चूँकि इंसानियत भी हम सभी के दिल में बसती है, इसलिए वर्तमान में भारत सरकार द्वारा लॉकडाउन किए जाने के कारण जो जहाँ है वहीं पे उसको रहने के लिए आदेशित किया गया है। ऐसी स्थिति में कुछ असहाय गरीब लोग हैं जो रोज़मर्रा के कामों में व्यस्त रहने के कारण वो डेली मजदूरी करते थे और अपना पेट चलाते थे। डेली मजदूरी नहीं चलने से वो असहाय वाली स्थिति में हो गए हैं। ऐसे में जो स्टेशन के इर्द गिर्द इस तरह के असहाय गरीब और भूखे लोग पड़े हैं, उनको हम लोग खोज के जो है तो दोपहर और शाम का खाना जो है खिला रहे हैं। अभी तो वर्तमान में जो है रेल के तरफ से भी आईआरसीटीसी के तरफ से भी जो है बड़े स्टेशनों पे जो है खाना खिलाने का काम शुरू किया गया है, लेकिन अभी इसमें सासाराम इंक्लूड नहीं हो पाया है। सासाराम में जो है ये खुद आरपीएफ के द्वारा पहल की जा रही है। सर, एक चीज़ और है सर, ये विभाग खुद से कर रहा है या फिर आरपीएफ की खुद जवान कर रहे हैं? सर नहीं, अभी तो ये सेल्फ स्तर से ही किया जा रहा है और आगे देखिए विभाग भी अब इस स्तर पर क्या सोचता है। कितने लोग प्रतिदिन खा रहे हैं सर यहाँ? लगभग 25 से 30 आदमी से ज़्यादा ही रोज़ खाता है पर टाइम। दोनों टाइम में? नहीं, पर टाइम।